हेलो दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर है या अपना खुद का एक यूट्यूब अकाउंट बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काम की है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपनी वीडियो के अंदर कॉपीराइट फ्री म्यूजिक लगा सकते हैं। जैसे आप सबको पता ही होगा, या जो नए यूट्यूबर है उनको मैं बता दूं कि आप अगर यूट्यूब पे कोई वीडियो डालते हैं तो उस पे आप किसी और का म्यूजिक नहीं लगा सकते। अगर आप किसी और का म्यूजिक लगाते हो तो आपके यूट्यूब चैनल पे कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगा। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा नॉन कॉपीराइट सॉन्ग्स के बारे में, जिसे आप अपनी वीडियो पे फ्री में यूज कर सकते हैं बिना किसी कॉपीराइट स्ट्राइक के। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको पता चल पाएगा कहाँ से वो सॉन्ग्स मिलेंगे नॉन कॉपीराइट स्ट्राइक वाले और कैसे उनको डाउनलोड करना है। तो दोस्तों, इस वीडियो को में बने रहिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आगे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो जल्दी से जल्दी हमारे टेक्नोलॉजी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले आपको YouTube पे जाना है और टाइप करना है NCS। दोस्तों, NCS का मतलब है नो कॉपीराइट साउंड। जैसा कि आप देख सकते हैं, NCS टाइप करते ही आपके सामने ये पेज खुल के आ गया है। दोस्तों, NCS एक YouTube चैनल है जिसपे कि 23 मिलियन से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर है। दोस्तों, ये एक ऐसा YouTube चैनल है जिसपे कि आपको नो कॉपीराइट साउंड्स मिल जाते हैं, जिससे आप अपनी YouTube वीडियो में बिना कॉपीराइट स्ट्राइक के यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इस चैनल पे आपको बहुत से ऐसे सॉन्ग्स मिल जाएंगे जो कि बहुत ही अट्रैक्टिव है, जिसे आप अपनी YouTube वीडियो पे लगाएंगे तो आपके वीडियो की साउंड क्वालिटी में बहुत ही ज़्यादा फर्क आएगा। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं कैसे आपको ये सॉन्ग्स को डाउनलोड करना है। दोस्तों, सिंपली जैसे आप NCS के पेज पे आ जाएंगे तो आपको सिंपली कोई सा भी म्यूज़िक इनमें से सिलेक्ट कर लेना है। तो सबसे पहले मैं इस म्यूज़िक को सिलेक्ट करता हूँ। तो चलिए मैं प्ले करके दिखाता हूँ ये सॉन्ग कैसा है। तो दोस्तों, अगर आप इस सॉन्ग को अपने YouTube वीडियो में लगाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इसको डाउनलोड करना होगा। दोस्तों, डाउनलोड कैसे करना चलिए जानते हैं। सबसे पहले आपको नीचे जाना होगा। नीचे जाने के बाद आप देख सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा फ्री डाउनलोड का ऑप्शन। यहाँ पे एक वेबसाइट दी हुई होगी, इस वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस वेबसाइट पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो सॉन्ग है इसको आप इस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। तो नीचे आप जाओगे तो आपको सिंपली फ्री डाउनलोड का ऑप्शन मिल रहा होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपकी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों, ये तो रहा एक तरीका इस सॉन्ग को डाउनलोड करने का। अब मैं आपको बताऊंगा एक और तरीका जिसके थ्रू आप इस सॉन्ग को डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आपको गूगल में जाना है। गूगल में जाके लिखना है YouTube to MP3। जैसे आप YouTube to MP3 में जाएंगे, सबसे पहला जो वेबसाइट आएगा उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। सिंपली आपको करना क्या है, इस वीडियो के लिंक को यहाँ से कॉपी कर लेना है और इस वेबसाइट पे जाके इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्मेट आपको MP3 सिलेक्ट करना है और स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे आपका वीडियो MP3 में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा वीडियो MP3 में कन्वर्ट हो चुका है। जैसे ही आपका वीडियो MP3 में कन्वर्ट हो जाएगा आपके सामने ये डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। दोस्तों, सिंपली आपको यहाँ क्लिक करके ये सॉन्ग को डाउन कर लेना है, या फिर आप इस QR कोड को अपने मोबाइल से स्कैन करके भी सॉन्ग को डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, इस तरीके से आप NCS वेब के चैनल पे जितने भी नॉन कॉपीराइट सॉन्ग्स हैं उसको आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, ये एक ऐसा चैनल है जिस पे बहुत सारे सॉन्ग्स ऐसे आपको मिल जाएंगे जो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो दोस्तों, मैंने अपनी वीडियो में जो सॉन्ग यूज़ किया है वो एलन वॉकर का है। मैं उस सॉन्ग को मैंने NCS से ही डाउनलोड किया है। तो अगर आप इस सॉन्ग को भी यूज़ करना चाहते हैं तो डायरेक्टली NCS के चैनल पे जाके आप वहाँ पे एलन वॉकर सर्च करके उस सॉन्ग को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, होपफुली आपको ये वीडियो समझ में आ ही गई होगी कि कैसे आप नॉन कॉपीराइट स्ट्राइक सॉन्ग्स को डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे आप उसको अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हैं बिना कॉपीराइट स्ट्राइक के। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको एक लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम ऐसे ही टेक्नोलॉजी और फैक्ट से रिलेटेड वीडियोस बनाते रहते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही काम की होती है। तो दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।